वही बच्चों मैं कहता हूँ कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि हम हार जाएँगे, हम गिर जाएँगे? आप ऐसा क्यों नहीं सोचते हो कि एक दिन ऐसा आएगा, इन आँसुओं का बदला, इन चीज़ों का बदला लिया जाएगा और वो कोई और नहीं आएगा लेने। आपकी लड़ाई लड़ने कोई नहीं आएगा। ये लड़ाई आपने ही लड़नी है और ये लड़ाई आप ही की थी, आपकी है और आपको ही लड़नी पड़ेगी। घर वाले सिर्फ़ अपना देख रहे हो ना, आपने सुना है ना सारी चीज़ें, कि माँ-बाप ऐसी चीज़ होती है ना कि अपने शरीर का एक-एक अंग भी काट के देना पड़ा ना, वो भी दे सकते हैं। लेकिन उसका कर्ज़ कौन चुकाएगा? वो तो आप ही को करना पड़ेगा। तो हारना नहीं है दोस्त,